बात हो रहा है। तो भाई जी देखो फुल तूफान में फंसे हुए हैं, बाइक फिर से स्लिप हो गई। हालत टाइट है, बाइक उठाते हैं और निकलते हैं, रुकने का बिल्कुल भी टाइम नहीं। तो दिखा नहीं पाऊंगा क्योंकि घड़ी टैंक बैग में रखी है। खैर जैसा भी है, फिलहाल रात को हम रुके थे गाइस होल्डिंग में। होल्डिंग से अब हमारा आज का टारगेट होने वाला है नारकंडा। नारकंडा जाने से पहले आप लोगों को कुछ चीज़ें दिखाता हूँ। चलिए पहले तो ये देखो कैसे बर्फ़ जम चुकी है बिल्कुल बाइक्स पे, सबकी बाइक पे बर्फ़ जम चुकी है। ये देखो टायरों पे, ये हर जगह प्लास्टिक। तो मेरे ख्याल से अब हटेगा ही, वो गर्म होकर निकलेगा। कुणाल भैया की बाइक, जांगरा भैया का तो नाम ही छुप गया, जांगरा भैया की बाइक, आशीष भाई की बाइक, इन्होंने तो खैर कवर ढक दिया था ये गेटो, एंड भैया सर की बाइक, सोनू भाई की बाइक स्प्लेंडर। तो खैर जैसा भी है आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। एनर्जी थोड़ी सी कम है, देखो भैया प्रॉपर खाना नहीं मिल पा रहा है क्योंकि जहाँ पे हम रुके हैं यहाँ पे कोई भी व्यवस्था नहीं है। बस हमें रात को मैगी खाई थी, अब शायद चाय पी के निकल जाएंगे। और थोड़ा सा घबराहट भी है मन में, थोड़ी सी घबराहट है मन में कि भगवान हमें ठीक ठाक हमारे घर पहुँचा दे बस, क्योंकि अगले 4-5 दिन यहाँ पे रेड अलर्ट है, आज येलो ऑरेंज अलर्ट है। तो खैर जैसा भी है, वेलकम बैक टू चैनल का स्वागत है आप लोगों का आज के ब्लॉग में। इसी के साथ लेते हैं भगवान का नाम, जिनके गाते हैं हर कोई गुणगान। सब बोलो भाई जय श्री राम, भाई जय श्री राम। एंड बर्फ़ अभी भी पड़ी जा रही है। खैर हम लोग सामान पैक करते हैं, निकलते हैं एंड फिर मिलते हैं। गियर अप होने का टाइम आ गया है, ठीक है। एंड ये मतलब इसके अंदर और कुछ जैकेट्स वगैरह पहननी है, वो जैकेट्स वगैरह पहन के अपन निकलते हैं। बाहर मौसम थोड़ा सा गर्म होना स्टार्ट हुआ है, यानी कि मतलब जो बर्फ़ हमारी बाइकों पे गिरी थी वो पिघलनी स्टार्ट हो चुकी है। एंड शायद मामा जी और मामी जी, शिवा, सार्थक, मान्या, वंश भी आएंगे शिमला तक। तो लेट्स होप फॉर द बेस्ट एंड निकलते हैं। फिलहाल खिंचवा रहे हैं। तो फिलहाल एवरीथिंग इज़ रेडी, बाइकें सारी माउंट हो चुकी है। ये बाइक भी, आशीष भाई रेडी, गुरुजी रेडी, गुरुजी कह रहे चल के तो दिखाओ। सोनू भाई तो भाई बिल्कुल तैयार बैठे हैं, बस मौका मिले डालते गियर फुर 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 फुर। चल रीसेट कर दिया है, सब कुछ रीसेट कर दिया है। ट्रिप है अभी फिलहाल हम कर चुके हैं 833 किलोमीटर और जुमरू को करते हैं बाय और निकलते हैं यहाँ से। फिलहाल टाइम हो चुका है 12 बज चुके हैं ऑलमोस्ट। ठीक है चलो भाई, चलो ओके। भाई साहब बुलेट वगैरह तो भाई साहब गंदी फिसल रही थी यहाँ पे, ये भी फिसल रही है। ओ हो भाई साहब यहाँ तो पैर भी स्लिप हो रहे हैं। चलो जी शुक्र है, क्या हो गया, चलो जी यहाँ से तो बर्फ फट गई, ये तो शुक्र है। ओ भाई आराम से चलो। यहाँ देखते हैं जी इस बर्फ में चला के, तो ताज़ा बर्फ है ना। आपको मैं एक चीज़ और बता दूं, जैसे पहली बार जो स्नोफॉल होती है और उसके बाद वो जब जाती है ना जब, और मान लो उसके बाद सेकंड टाइम जब स्नोफॉल होती है ना, तो आपको पता नहीं चलेगा कि नीचे बर्फ़ जमी हुई है या नहीं। तो उस टाइम जो है ना बहुत ही रिस्की माहौल होता है। हाँ भाई गलत बात है, तो अभी तो शुरुआत है यार। 8 किलोमीटर दूर और बाइकों ने मतलब ये देखो, ये है कैसे चलेगी बाइक, पिछला था पता नहीं। कुछ ऐसा हाल है, पूरी ब्लैक आइस है, टायर ग्रिप बना ही नहीं रहे। चलो भैया अब थोड़ी सी सड़क ठीक आई, क्या कर सकते हैं। कैमरा बंद करने की डिसएडवांटेज रह गए, गिर गए थे। तो भाई बबलू भाई की बाइक हुई थी, मेरा कैमरा बंद था यार। ये प्रीशियस मोमेंट है जो हमको कैच करने होते हैं।
मेरा एकदम ही उठ गया, मैंने कैमरा धट देने से ऑन का बटन दबा तो दिया था पर हुआ नहीं था, क्योंकि भाई आखिरकार है तो एलजी कैम ना कि GoPro। तो भाई जी फ़िलहाल टाइम हो रहा है 2:15, ठीक है। यहाँ पे नाको से पहले रुके थे, नाको से कम 10 किलोमीटर पहले कोई है शांगो रुके, चांगो रुके थे। यहाँ से नाको से कम 10 से 15 किलोमीटर पहले होटल खुला देखा तो सोचा कि पहले खाना खा लिया जाए, क्योंकि पेट जो है ना बिल्कुल खाली था और हिम्मत नहीं हो रही थी कि बाइक चलाई जाए। एंड यहाँ पे बाबू भी खा रहे हैं चाय अपना और पराठे, और जानवर भाई भी खा रहे हैं। ये दोनों भुक्कड़ लगे पड़े हैं, हद होती है किसी बात की, जो कोई चीज़ छोड़ दें। ओ ढोरो कुछ तो छोड़ दिया करो। यहाँ पे आए हैं, हाँ राशन पहन ले, हाँ मोटरसाइकिल चलाने और सोने। अच्छा, तो कपिल भाई जी ने खा लिया, मैंने खा लिया, गुरु जी अभी लगे हैं। गुरुजी ने स्टार्ट किया है। मैं खा चुका हूँ। कारण पक्का कोई ना कोई पहाड़ स्लाइड हुआ है, ठीक है। देखो पूरा पहाड़ स्लाइड हुआ है और यहाँ पे तो बहुत संभल के ले जानी पड़ेगी भाई। चल चल मियां चल। ये देखो भाई साहब, ये पूरा जो पहाड़ है, क्या बात है जी, खतरनाक। चलो जी चलो चलो चलो। आजा भाई आजा जल्दी फटाफट। हाँ उस साइड से आइए, उस साइड। हाँ ये देखो जी, मतलब टाइम का कुछ नहीं कह सकते कि कब क्या हो जाए। अब होती है जंप स्टार्ट। जंप स्टार्ट का मतलब क्या होता है कि अभी तक हम मेजॉरिटी टाइम उतर रहे थे, लेकिन जब हम याद होगा आपको चढ़े थे तो जाते टाइम हम उतरे होते, ठीक है ना। राजा कि हाई ऑल्टीट्यूड में हम एकदम से तो नहीं पहुंचे, धीरे धीरे गए थे उतरते। तो अब फिर से चढ़ाई स्टार्ट होती है और यहाँ पे ये सड़क ठीक है, तो इसके आगे वाली जो सड़क है ना भाई, उस सड़क ने समझ लो कि वाट लगा देगा, वाट। देखो कैसे चढ़ाई, और ये फ्लश मिलेगा ना, मैं इसी की बात कर रहा हूँ ना। आगे तो भाई जी बहुत ज्यादा फ्लश है, बहुत ज्यादा। यहाँ तो कुछ भी नहीं है, यहाँ तो तब भी सड़क बनी हुई है, सड़क दिख रही है। आज हम जाएंगे पूल से भी 30 किलोमीटर आगे, मतलब पूल से 20 किलोमीटर आगे और बर्फ आ गई। तो जी KTM बाइक रुक गई है बीच रास्ते में चढ़ाई गई, और वो आगे नहीं, मतलब आगे नहीं चल रही है, वहीं खड़े खड़े उसका टायर घूम रहा है। तो ये आपको दिखाते हो रहे ये, चलो जी निकल तो गई, खड़ा खड़ा टायर घूम रहा था उसका। और युवराज भैया जो है ना घबरा रहे हैं कि वो कहीं फिसल ना जाए, दोनों पैर नीचे रख रहे हैं। ये देखो चलो जी, गुरु जी भी आगे हैं, सब साथ में हो गए अब। ये देखो यहाँ पे युवराज गया गया। वो मैंने गलत रोक दिया यार, अब चढ़ेगी नहीं, गलत रोक दी मैंने भी ना, अपनी चढ़ेगी क्यों नहीं चढ़ेगी। ओए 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 बच गया। बुलाएंगे किसी को, साइड पीछे ले लो, लो पीछे लो। एक मिनट, आपने क्यों रोक दी, आपने नहीं रोकनी थी ना। एक मिनट, चढ़ तो जाएगी, रुक जाओ। चलो चलो चलो, अपने में वजन भी है ना फिर थोड़ा सा। मैं करूँ, हाथ लगा रहा हूँ आपकी। है तो आप मेरी में हाथ लगो। एक मिनट, हल्का सा पीछे लेके चढ़ा ले ना, अगले ब्रेक नहीं,
क्लीच छोड़, हाँ और ले ले थोड़ा सा पीछे, चढ़ जाएगी। बस अब आने दे, वहाँ से चढ़ा ले, वहाँ से सफ़ेद वाली बर्फ से, ज़्यादा रेस नहीं। हाँ चल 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 चलो चलो चलो। बाबू हमारे चलो भाई, ये होना था। रुकिए, गिर गई, TVS राइडर गिर गई। कुरान आजा, गिर गई। ओहो गिर गया कोई। ओह 1 मिनट, आया। ओह भाई साहब, कौन गिर गया कौन? ओए युवराज, युवराज रील बनाए, रील रील रील। अबे मेरी, ओह हाँ हैं, सबका नंबर। क्या हुआ युवराज भैया? उत्तरी है, कुरान भाई ने कहा था हाँ कि बेटे जब गिरनी होगी ना कुछ भी कर लियो, गिरेगी। हाँ और गिरेगी गिरेगी हाँ, और गिर गई। इतना जोर लाले गिरेगी। तो भाई युवराज भाई पहली बार गिरे हैं, पहली बार इस ट्रिप का पहली बार गिरे हैं। तो कैसा फील हो रहा है? मजा आ रहा है, मजा आ रहा है? गिर गई। यहाँ कुछ ज्यादा ही बर्फबारी है। दस्ताने भी गिले हो गए, ग्लव्स। क्या हुआ? रिपट की। चलो ये देखो युवराज का फिर वही काम। ये देखो दोनों बाइक के टायर, अभी आपको दिखाते हैं। ये देखो बिल्कुल प्यार से चढ़ानी चाहिए, हल्की हल्की रेस। ये देखो मोशन में चलो, मोशन में, चढ़ाई पे बाइक नहीं रोकनी। है? 1 मिनट अभी लगाते हैं। चलो इसका तो बुंदा हाल हो गया पीछे तो। हल्की हल्की रेस राखी, हल्की हल्की। हाँ इस पर सफ़ेद बर्फ पलो, सफ़ेद ये माटी है ना। ओए तो यहाँ पे टायर स्लिप हो रही है बहुत ज़्यादा बाइक है। हाँ चलिए गुरु जी, चलो चलो चलो, दे रहा, छोड़ दी, लगवाना और रुक जाइए आप। एक मिनट
चलो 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 निकलो निकालो निकालो चलो चलो भाई हैं ना ना निकल जाएगी रुक जाइए 2 मिनट हम भी आवे हैं भाई साहब जूते जो ना फिसलने वाले ये हो तेरी कहाँ गई बाइक अच्छा इसकी तो आगे है चलो जी चलो वाह जी वाह है पैदल वो पैदल ला रहा है पैदल ये देखो जी राइडर पैदल भारत की पहली रेडर है ये भारत की जो ऐसे चल रही है जो पैदल आ रही है भाई साइंस यार एक मिनट आवे ओए लगाइयो धक्का वाह जी वाह मजे आ रहे पूरे बैठने नहीं पे बबलू भाई वो भाई कर ले अरे हो गया एक मिनट देखिए जंगड़ा हाँ बोला बेर है चलो अबे भाई चलो ले जाओ पहले जाएंगे 1 मिनट ऊपर चढ़ा दे बाइक ऊपर चढ़ा दे एक बार साइड में लगा दे देख लीजिए अब तो बर्फ पिघल के चुकी है और जो मुंह पे लग रही थी वो सारा पसीना भागम भाग जितने पैर सुनते सारे गर्म हो गए जाएगा ना भाई फिर गिरते हैं कौन फिसला फिसल गए पैर तो भाई अभी लगवाएंगे हम भाई की गाड़ी में धक्का फोटो चाहिए कि ले लेना थंबनेल के काम आ जाएगी कौन सी यही वाली तो भाई अभी लगवाएंगे हम भाई की गाड़ी में धक्का ओए होए फोटो चाहिए कि ले लेना थंबनेल के काम आ जाएगी हाँ कौन सी हाँ हाँ थंबनेल तो मिल गया आज का कौन सा तेरे वाला रुक जाओ रुको जब तक बंद ना हो क्या बंद ना हो अगर बंद होने लग जाए तो हल्का सा एक्सीटर रेस ना ना बिल्कुल हल्की रेस रखनी है बिल्कुल हल्की रेस इजी लेना है मजे से रेस मत दो भाई मेरे जूते तो बिना रेस दिए फिसलेंगे यार। एक बार चले चलो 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 छोड़ दो ओए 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 बच आराम से चलो जाने दो आराम से रेस दो रेस हल्की हल्की चलो चलो चलने दो बिना रेस के डीजल गाड़ी है अच्छा रेस देते के साथ ही टायर घुमा देगी चलो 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 रेस दो रेस नहीं देनी रेस बिल्कुल भी रेस नहीं देनी चली जाएगी आरसीएम में चलाओ कहीं नहीं रुकेगी हो रेस मत देना बस चलो अब तो निकल जाएगी बाइक हटा भाई ये आपका भाई चल जाएगा आपकी गाड़ी चढ़ी नहीं चढ़ी रेस नहीं देनी बस रेस देने में टायर स्लिप मार जाएगा कुछ नहीं करना जैसे चढ़ाई है ना हाँ क्लिच पूरा छोड़ दो हल्की रेस रखो हल्की सी अपने आप चढ़ जाएगी वो यूट्यूब पे जांगड़ा राइडर सर्च करना जांगड़ा राइडर हाँ दा मैं भी हूँ ये रही बाइक स्प्लेंडर ब्लॉग सर्च कर लो आपको पता चल जाएगा हम क्या कर आप सकते कल हैं। आने वाले हो आपकी वीडियो आएगी एक्चुअली हम कल दिखे थे आप एक्चुअली जब हम उधर को काजा से हम की मोनेस्ट्री की तरफ जा रहे थे आप इधर आ रहे थे अच्छा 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 आप गेट पे दिखे थे हाँ हाँ मेन हाँ। गेट पे गेट पे दिखे हम वहाँ तो पेट्रोल पंप तक गए थे हम। ओ भाई है -4 है -4 तो क्या हो गया हो गया अब देखा ठंड नहीं लग रही बिल्कुल भी गर्मी आ गई शरीर में वापसी ले फिर कमर में ठंड क्या लग तो भाई ये देखो व्यू का हाल रेडर सबसे पहले पहुंच गए हाई एल्टीट्यूड लो ऑक्सीजन भाई भाई क्या चल आशीष तो भाई आशीष भाई की भाई मैंने करता हूँ अभी तो सब छोड़ो सोनू भाई भी है हाँ, सब भी फट चुकी है यहाँ पे जल्द होने और कोशिश पूरी किसी भी तरह बिना
पहुंच जाए भाई। तो हम निकालेंगे अपाचे को। ये पैच हमें ऐसे ही कवर करना पड़ेगा। स्वाद आई बहुत सही। उगियो चल। हाँ पूरा हो रहा है। ओहो जीप जाके हुए पूरे। हाँ भाई, भारत की रेडर जो पहली रेडर उसका क्या हाल है? भारत की पहली रेडर का क्या हाल हो रखा है? भाई साहब आवाज से जरा बहुत दिक्कत कर रही है अब। चलो बेंच इसकी भैन कदे नू तो पहुंच लिया मैं। मानू तो पहुंच लिया, बस ये नाको तक की दिक्कत है। हाँ उसके बाद अपने आप जाएगी बाइक रिपट्टी। हाँ क्या आ जाओ। चलो जी, देखो यही होता है, छोटी बाइक के फ़ायदे भी होते हैं और नुकसान भी। अब देखो ये बड़ी बाइक है, कितनी मतलब स्लिप कर रही है ये। ओ फिर पड़ गया, कौन सा पड़ा गया? आशीष भाई पड़ गए। हाँ ये बस वहाँ तक की दिक्कत है, नाकों तक की दिक्कत है थोड़ी सी। अबे यहाँ से उठाया, यहाँ से उठा, यहाँ से तेरी बाइक ना घुमाया चढ़ गई थी आराम से। हो भाई सस्ता नहीं। देख ये गुरुजी को चल लो, गुरुजी छोड़ के पार हो रहे हो। हाँ गुरुजी को चलो, गुरुजी छोड़ रहे हो। हाँ हाँ आपका चल रहा था, बात में छोटा है क्या बताओ? हाँ उतरना पड़ेगा। एक मिनट ठहर जाऊँ क्या? हुआ कुछ हैंडल घुमाइए उन्होंने इस साइड पत्थरी पाना कदे। चलो मैं भी लगा रहा हूँ। ले जा सांस मत छोड़ने दियो। चलने के बाद नहीं रुकती वो। और जाएगा ना भाई, बहुत मौज हो रही है। अपर मस्टैंग ऐसा है? अपर मस्टैंग बिल्कुल ऐसा सेम है। सेम है। हाँ भाई जी, लेकिन यहाँ तो प्लेन रास्ते हैं, हाँ ऊबड़ खाबड़ भी है। ऊबड़ खाबड़ भी है।
तो मैं और जांगरा भाई ऐसे डिस्कस कर रहे थे कि अपन मस्टैंग तो बहुत हुआ तगड़ा गेम हो तो भूल जाओ ऐसी बाइक को होगा वो बर्फ पड़ेगी ना भूल जाओ। देखो क्या होगा। तो भाई जी कमाल की बात देखो, सारी बाइकें आ चुकी हैं और बाइकों के साथ मिली है हमें एक साइकिल जो भाई जी हैं सोनीपत से। हैट्स ऑफ टू यू सर। पापा साइकिल तो आपके पास भी आ जाओ। टाइम हो रहा है नौने पाँव, ठीक है, बर्फ में फटी पड़ी है नौने पाँव, ठीक है। एंड कमाल की बात, आपका नाम क्या है? धर्मेंद्र दहिया। एंड फिलहाल एक कमाल की बात हुई, सब हम ऊपर आ रहे थे, मैं आशीष भैया और सर दहिया सर यहाँ पे बैठे थे और भाई जी ये साइकिल दिखी हमने। मैंने कहा भाई साहब, दहिया सर मस्त पीछे गर्म पानी पी रहे, मगर पीछे देखो, कह रहे मगर पीछे देखो, भाई पीछे देखते यहाँ पे फटी की फटी रह गई। और हमें मिले भैया जी, नाम मोहित शर्मा। अब तो याद ही हो गया मेरे को, मोहित शर्मा सोनीपत से, ठीक है। गांव याद नहीं है थोड़ा सा, है लड़ाड़ा गांव, मतलब किन्नौर गेट से भैया जी ने स्टार्ट करी अपनी जर्नी वाया साइकिल। एंड फिलहाल ही इज गोइंग टुवर्ड्स, इससे पहले काजा ही इज गोइंग टुवर्ड्स काजा। इनका पहला स्टॉप होने वाला है चांगो, क्या था वो, चांगो। ही विल बी स्टेइंग इन चांगो। तो मौसम बहुत खराब हो रखा है, खैर जैसा भी है, बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू भाई। हालत पता है हमारे राइडर्स की क्या होती है, फटे तो फटे नवाबी ना घटे। हकीकत है भाई, फटे तो फटे नवाबी ना घटे, पर मजा भी उसी में। मजा भी उसमें। एक बात और है, आहो 80 रोड पर 90 मोड़ पर। तो फिलहाल टाइम हो गया 6:21 और हम सब लाइक बाइक जो है पिछला टायर बहुत ज़्यादा स्लिप कर रहा था और सब थक चुके हैं। तो अभी वेट कर रहा हूँ, मतलब सब अपना सांस ले रहे हैं, पीछे से धक्का लग रहा है, सब सारी मशक्क़त हो चुकी है। अब सब अपना सांस ले रहे हैं, फिर चलेंगे। कोई आइडिया नहीं है कितना बड़ा पैच है। और स्प्लेंडर सबसे पीछे रह गई, रेडर सबको चीरती हुई आगे निकली है, ड्यूक के पंखे फेल हैं। आशीष भाई झूठे मर जाया करते, बुखार भी ना होता। हाँ, कौन सी? अच्छा आशीष भाई, हाल द जोश। हाय सर, बात हो रहा है। तो भाई जी देखो फुल तूफान में फंसे हुए हैं, बाइक फिर से स्लिप हो गई, हालत टाइट है। बाइक उठाते हैं और निकलते हैं, रुकने का बिल्कुल भी टाइम नहीं। तो फिलहाल गुरुजी की बाइक का भी मडगार्ड निकाल दिया है। बर्फ़ तो देखो हर किसी के मडगार्ड में मिलेगा, हर किसी के में। ये देखना क्या हाल हो रखा है। अब देखो कितनी तेज़ तूफान धुंध है, मतलब अपनी क्या हाल देखो कैसे। हाँ, निकाल ले अपनी की बर्फ़, देखो देखना कितना मोटा। और ये बर्फ़ क्या करती है ना, बर्फ़ टायर जाम कर देती है। तो रिस्की तो बहुत है भाई, रिस्की तो बहुत है। ऐसे बर्फ़ निकालनी पड़ रही है। चलो तो जी फ़िलहाल टाइम हो गया 9:54। रात के 9 बज रहे हैं। हालत देख सकते हो आप लोग बाइकों की, पीछे सब आ रहे हैं, देखो धुंध बहुत चल रही है, स्नो स्टॉर्म है, हल्का हल्का बर्फ़ है। अब नीचे जाने का टाइम आ रहा है। नारकंडा बीवी क्या दिक्कत हो रही है? कहीं नहीं, ये तो आ गई। अभी नारकंडा 2 से 3 किलोमीटर बचा है, फिर वहाँ पे जाके होटल मिलेगा। ये फ़िलहाल टाइम हो चुका है रात के 12:30। जिराफ दिखा रहे एंड भगवान की बहुत बड़ी कृपा गरीमत थी, बाबू ने सर पे हाथ रख ही रखा था कि हम बिल्कुल सही सलामत नाकों तक पहुंच गए और नाकों में हमें कमरा मिल गया, ठीक है। अब कल आप लोगों को व्लॉग देखने को नहीं मिल भी सकता है, अगर हम यहाँ पे स्टे करते हैं तो मैं एडिट कर लूँगा, वरना पर्सनली सेइंग अभी बिल्कुल भी हिम्मत नहीं है, सोने के लिए जाएंगे, ठीक है। बाकी यहाँ पे बिल्कुल माहौल से सब ऐसे बैठे हुए भाई, पता नहीं सब ऐसे भाई यहाँ पे हाथ सेक रहे हैं, कोई पैर सेक रहा है। फिलहाल रूम बस हमें ये मिल गया है, ठीक है। तो खैर जैसा भी है ये वाला व्लॉग बस यहीं तक रखेंगे। आशा करता हूँ कि ये वाला व्लॉग पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए भाई। पसंद भाई आओ चाहे मत आओ, हमने तो अपनी जिंदगी का सबसे खतरनाक एडवेंचर कराया है। हमने आज हकीकत में वो जो 20-30 किलोमीटर थे ना, नहीं गुरुजी, उसमें सारा कार्डियो लिया, सारी मतलब जो हो सकता था ना वो हो गया। जितना साथ ले रुक जा आराम से, हाफ क्लच छोड़,
फुल क्लच छोड़, रेस दे दे, ये कर दे, वो कर दे, सब कर दिया हमने उसमें। ठीक है, तो खैर जैसा भी ये वाला व्लॉग बस यहीं तक रखेंगे। आशा करता हूँ कि पसंद आएगा। पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए। एज ऑलवेज हंसते रहिए, खेलते रहिए, मुस्कुराते रहिए। एक ही ज़िंदगी है, उसे जितने अच्छे तरीके से जी सकते हो।